नमस्कार, किचन क्वीन में आपका स्वागत है। और आज मैं बताने जा रही हूँ बहुत ही अच्छी एक होम रेमेडी। लोगों को अस्थमा हो जाता है, एलर्जी से होता है अस्थमा, उसके लिए बहुत ही अच्छा किचन में अपने को सब चीजें जो अवेलेबल होती है उससे बताने जा रही हूँ। आप एक बार देख लीजिए। ये है मेथी दाना 250 ग्राम, ये है 250 ग्राम काली मिर्ची, ये हल्दी है आखी 250 ग्राम और ये सूट है आखी 250 ग्राम। ये सब चीज़ें अपने को किचन में ही अवेलेबल रहती है। तो हम इससे एक इस तरह की दवाई बताएंगे जिससे आपको सर्दी, जुकाम, अस्थमा सब तरह की बीमारियां ठीक होएगी। इससे हम आपको बताएंगे कि आपका कफ बाहर निकल जाता है, इससे आपको अस्थमा नहीं होता है, धूल से होने वाली एलर्जी, धूप से होने वाली, धुएं से होने वाली और पसीने से होने वाली एलर्जी भी इससे खत्म हो जाती है। अधिकतर सर्दियों के दिनों में ही ये बीमारी देखी जाती है। इसको फटाफट क्योर करने के लिए हमें इसका पूरे का एक बार हमारे को थोड़ा थोड़ा सा इसको हमामदस्ते के अंदर कूटना पड़ेगा। हम इसको थोड़ा थोड़ा सा हमामदस्ते में कूटेंगे, फिर मिक्सी में चलाएंगे। आप चाहें तो हल्दी पाउडर, सूट पाउडर और इन सब का भी पाउडर ला सकते हैं, परंतु ये मैं घर में ही तैयार करूंगी ताकि वो बिल्कुल शुद्ध बने। हमको दवाई लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर अस्थमा है तो दवाइयाँ हमको बहुत ही साइड इफ़ेक्ट करती है। ये ऐसी चीज़ है कि आपको फटाफट रिलैक्स देगी और हमेशा के लिए आपका दमा क्योर कर देगी। जिन लोगों को ज़्यादा अस्थमा की प्रॉब्लम है वो लोग दवाई तो लेते ही रहेंगे, पर साथ में मैंने जो दवाई बना के तैयार की है उसको भी सुबह और शाम एक एक चम्मच लेंगे तो आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। देखिए, ये सिर्फ एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को आप दूध के साथ लेनी है। सिर्फ इतनी सी दवाई लेनी है और इसमें आपका अस्थमा बिल्कुल ख़त्म होएगा, एलर्जी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। सर्दी, जुकाम है, आपको किसी भी तरह की कोई भी अस्थमा से संबंधित एलर्जी है, वो सब क्योर हो जाएगी। बिना दवाइयों के आप बहुत ही जल्दी स्वस्थ हो जाएंगे। अगर हम इसको लेंगे तो कोई नुकसान नहीं करेगा। जो काली मिर्च है वो हमारे कफ को निकाल के बाहर कर देती है, हमारा को जुकाम नहीं होने देती है, गला हमारा सही रखती है। जो हल्दी है वो अपने आप में एक एंटीबायोटिक है जो कि हमारे को रोगों से सुरक्षा देती है। जो सूट है वो हमारे को बहुत ही ज़्यादा गर्म अंदर से रखती है और कफ हमारा बाहर निकाल देती है। और जो मेथी दाना है वो हमारा पेट साफ करता है। कहते हैं कि सभी बीमारियां पेट से ही होती है। अगर हमारा पेट साफ होगा तो हम बीमार नहीं होंगे, इसीलिए इसमें मेथी दाना भी ऐड किया है। और आप ये दवाई लेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। हम अब इसको थोड़ा थोड़ा सा कूट लेते हैं हमामदस्ते के अंदर, उसके बाद हम मिक्सी में चलाएंगे। इसको हमामदस्ते में कूट के दिखाते हैं आपको। मैंने सभी की मात्रा 250 ग्राम ली है। अगर आप पहली बार बनाना चाहते हैं तो आप 100 ग्राम से भी चालू कर सकते हैं, पर मात्रा सभी की एक जैसी होनी चाहिए। चारों चीज़ें आपको 100 ग्राम ही लेनी होगी। इस दवाई का असर हमारे को 1 से 3 महीने में नज़र आने लग जाता है, परंतु हमको इस दवाई को छोड़ना नहीं है। इस दवाई को हमको रेगुलर लेना है ताकि हमारे को सर्दी, जुकाम, खांसी, अस्थमा से होने वाली कोई भी प्रॉब्लम है वो जीवन भर नहीं होगी हमको। और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देगा। ये हमारे घर में उपाय हमने अपनाया हुआ है और बहुत ही कारगर उपाय है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। बाद हमारे पास इस तरह का मिक्सचर तैयार हो गया है। अब हम मिक्सर ग्राइंडर लेंगे और इसको बिल्कुल बारीक महीन पीस लेंगे। देखिए, हमने पीसा है, बिल्कुल बारीक पीस लिया है। इसको निकाल लेंगे छलनी में और इस तरह से इसको छान देंगे। ये ऊपर जो बचा है इसे हम वापस मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे और दूसरा वापस इस तरीके से ले लेंगे और इसको भी मिक्सर में कर लेंगे। इस तरह से हम पूरा इसको मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे।
ये देखिए वापस हमने पीस लिया है और इसको वापस इस तरह से छानेंगे। इसी तरह से सारा हम मिक्सी में पीसेंगे और फिर छान के और नीचे निकाल लेंगे। जो नीचे लिया हुआ है पाउडर है वही हमें को यूज़ करना है। देखिए बना के मैंने इसमें भर लिया है पूरा, और बड़े डिब्बे में भी आप भर सकते हैं और छोटे डिब्बे में रोज़ लेने के लिए आप भर लीजिए। सुबह सुबह आप खाली पेट इसे एक छोटा चम्मच लेना है। इससे आपके टॉन्सल हैं, सर्दी जुकाम है, सब कुछ ठीक होएंगे। साथ ही में आपकी इम्यूनिटी पावर बढ़ जाएगी, आप बीमार नहीं होएंगे, टॉन्सिल्स नहीं होएंगे और भी बहुत सारे आपको फ़ायदे नज़र आएंगे। अस्थमा से आप पूरी तरह से छुटकारा पा लेंगे, परंतु इसको रेगुलर लेना बहुत ज़रूरी है। अगर आप रेगुलर नहीं लेंगे तो इसका कोई इफ़ेक्ट नहीं होगा। रेगुलर इसको सुबह लें दूध के साथ खाली पेट, उसके बाद में शाम को जब सोएं तब भी लें। इसको लेना ज़रूरी है। अगर आप इसको कंटिन्यू नहीं लेंगे तो इससे कोई इफ़ेक्ट नहीं आएगा, और अगर इसको कंटिन्यू अगर आप 1 महीने तक लेते हैं तो सब तरह की अस्थमा की बीमारियां आपको क्योर कर देगी। ये दवाई आप लीजिए, बनाइए और अपने कमेंट्स में पूछ लीजिए। अगर कुछ चीज़ आपको समझ में नहीं आती है तो आप क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं सभी क्वेश्चन का पूरा जवाब दूंगी। और ये आप रेगुलर लीजिए, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसके बारे में कमेंट लिखिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने अनुभव नीता जैन के साथ शेयर कीजिए।